दोस्तों, आज है 20 फरवरी यानी कि पंजाब में चल रही वोटिंग और हम जा रहे हैं मखलोड़। 2022 वोटिंग वाला दिन हम जा रहे हैं घूमने मखलोड़गंज, लेकिन वोटिंग नहीं की मिस, ये वोट डाल के हैं। दिखाओ भी अपना अपना निशान। ये हमारे साथ सौरभ जी, करण जी और आगे बैठे हैं भाऊ जी, अजय कुमार जी वोट डाल के, और अरुण कुमार जी गए हैं गाड़ी में तेल डलवाने। बाकी कंटिन्यू करते हैं आगे जाके रोड पे। लोग दोस्तों को पहुंचने वाले हैं पठानकोट। भोलेनाथ। तो ये हमारी हो चुकी है हिमाचल में अब एंट्री। सर अपना सुनाओ। और दूर दूर दिखने लग पड़े हैं पहाड़। यहाँ पे है फाटक बंद, छोटी ट्रेन हिमाचल वाली। नूरपुर का बाजार। दोस्तों सामने दिख रही हैं धौलाधर की पहाड़ियाँ, पहाड़ों पे बर्फ। लो जी देखो नज़ारा, धौलाधर के पहाड़, पहाड़ों पे बर्फ। लो दोस्तों, अभी पहुंच गए कांगड़ा। कांगड़ा का गल एयरपोर्ट यहाँ से सिर्फ 1 किलोमीटर दूरी पे है। तो अभी हम रुके हैं धर्मशाला से कुछ किलोमीटर पहले टी ब्रेक के लिए, और सामने का सीन देख के मन में एक ही बात आ रही है कि वाह क्या सीन है। क्यों दोस्तों, क्या लगता है? सीन तो ये भी बुरा नहीं है। चलो पीते हैं चाय और साथ में कुछ मीठा भी हो जाए। तो चलो चाय पी के निकल पड़ी हम दोस्तों की सवारी आगे धर्मशाला के लिए। और सामने जो सीन नज़र आ रहा है, जो ये पहाड़, बर्फ़ की ऊंची ऊंची चोटियाँ नज़र आ रही हैं, जैसे अपनी तरफ हमको बुला रही हैं। चलो चलें इनकी तरफ ही। तो इस आर्मी गेट ने किया हमारा धर्मशाला में वेलकम। धर्मशाला आने वाली रोड की कंडीशन काफ़ी अच्छी है। आप आराम से अपने दोस्तों के साथ या अपनी फैमिली के साथ धर्मशाला तक अपनी गाड़ी में खुद ड्राइव करके अच्छे से आराम से पहुंच सकते हो। जी आगे हैं धर्मशाला के मेन बाजार में। काफ़ी चहल पहल नज़ारा है यहाँ पे। हमारे लेने गए हैं मोमोज और हम 4 लोग कर रहे हैं उनका वेट। अजय कुमार जी आ गए हैं वापस लेके मोमोज। देखें कैसे लगते हैं मोमोज, वाह जी वाह। तो शाम ढलते ढलते रास्ते में एंजॉय करते करते हम पहुंच ही गए मखलोड़गंज। ये यहाँ की मेन मार्केट, यहाँ का मेन चौक, जहाँ की रौनक ही अलग है। और दोस्तों मखलोड़गंज के मेन चौक में ये है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्त, जिनका विशाल स्टैचू ऑफ लिबर्टी गुजरात में स्थापित है। और ये उनके जीवन के बारे में कुछ लाइंस, जिसको आप वीडियो रोक के आराम से पढ़ सकते हो। पटेल जी की मूर्त के साथ ही ये जो रास्ता ऊपर जाता है, ये आता है सीधा नड्डी लेक के लिए। और सामने बिल्कुल ये जो रास्ते जाते हैं, नीचे जाता है बखुरनाथ वाटरफॉल के लिए और ऊपर जाएगा धर्मकोट के लिए, जहाँ पे हमारे कैंप्स हैं। और यहाँ से राइट साइड में रास्ता जाता है आगे तिब्बतियन मंदिर के लिए, जो दलाई लामा जी का मंदिर है वो भी इधर आगे जाके है।
और दोस्तों ये है मखलोड़गंज की मेन मार्केट में स्थापित तिब्बतियन मंदिर, बुद्धिस्ट टेंपल। शाम के बाद ये मंदिर हो जाता है बंद, लेकिन बाहर से ही इसका नज़ारा देख के, इसकी बनावट देख के, दर्शन करके मन एकदम खुश सा हो जाता है। यहाँ मार्केट में ही मंदिर के आसपास की जो दुकानें हैं ये काफ़ी अच्छी हैं। किसी भी दुकान में चले जाइए, कुछ ना कुछ तो पसंद जरूर आएगा। काफ़ी कुछ है इस मार्केट में, तिब्बतियन या हिमाचल से रिलेटेड कपड़े, उनकी गिफ्ट आइटम्स या उनकी क्रॉकरी हो गई, तो कुछ ना कुछ तो आप लेके ज़रूर आएंगे बाहर। चलो हम भी देखें कुछ। करण जी ने लिया है हिमाचली टोपी, डाल के दिखाइए करण जी। हम आए हैं हिमाचल में, हम बनेंगे हिमाचली। मेरे लिए भी ली है, आओ फिर मेरे को भी। ये बन गए हम भी हिमाचली, टोपी डाल के बन गए हम हिमाचली हिमाचल में। तो अभी हम जा रहे हैं अपनी कैंप्स की तरफ। ये नीचे जो रास्ता जाता आगे बागसूनाथ वाटरफॉल की तरफ, और ऊपर रास्ता जाता है धर्मकोट के लिए जहाँ पे हमारे कैंप्स हैं, और यही रास्ता ऊपर जाता है तुरुंड के लिए, जहाँ से तुरुंड की ट्रैकिंग शुरू होती है। गाड़ी लगाई पार्किंग में, पहुँच गए अपने बेस कैंप पे। ऑल बॉयज आर रेडी फॉर पार्टी, बर्थडे पार्टी ऑफ सौरभ शर्मा इन मखलोड़गंज। इतिहास बन गया तेरा। हम आ चुके अपनी कैंप साइट पे। ये है कैंप जहाँ पे हम रहेंगे रात को। म्यूजिक लगा हुआ है, फुल एंजॉय कर रहे करण जी। चलिए देखते हैं अपने कैंप को। और दोस्तों ये हमारा कैंप, चलिए देखते हैं कैंप अंदर से। पांच लोगों की पूरी जगह यहाँ पे। कैसा लग रहा करण जी? थके थके। और ये है हमारा कैफे यहाँ का। Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to चल रही है बर्थडे पार्टी। What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. यहाँ पे कर रहे बॉन फायर एंजॉय सभी दोस्त। हेलो। तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है हमारा मखलोड़गंज धर्मशाला में दूसरा दिन। और देखिए सुबह ये 7 बजे का नज़ारा यहाँ बाहर का। ये थे हमारे कैंप्स जहाँ पे हम रात को रुके। नीचे चल रही है गेमिंग।
चलो सौरभ। कैंपिंग के बाहर का नज़ारा दिन का। बाकी लोग खेल रहे हैं बास्केटबॉल और यहाँ से बिल्कुल ऊपर दिखाई देते हैं त्रिउंड के पहाड़। त्रिउंड का नज़ारा, बर्फ वाली चोटियाँ। शुरू होने वाला क्रिकेट का मैच यहाँ पे। हेलो जी, सारे दोस्त नहा धो के तैयार। सभी कर रहे हैं अपनी अपनी बीवियों को थैंक यू जिन्होंने यहाँ आने की परमिशन दी। तो समय आ गया इन कैंप से निकलने का। बाहर धूप भी निकल चुकी है और यहाँ का जो नज़ारा था, यहाँ का मौसम, यहाँ की साइट सीन्स, ये सब हमें वापस जाके अपने शहर में तो नहीं मिलेंगी, लेकिन इन सबको छोड़ के जाना तो पड़ेगा ताकि आगे कुछ और देख सके। देखिए, वापस जाने के लिए लेट तो हो रहे हैं हम सब, लेकिन जो ये आज हमारा बचपन वापस आया है, इसको छोड़ के जाने का मन नहीं कर रहा। जाते जाते फिर से हम वही गेम्स दोबारा खेल रहे हैं। चलो जी, कहते हैं जगह को अलविदा। दोबारा फिर कभी आए तो जरूर आएंगे। नाइस प्लेस, नाइस। अब चले नई जगह पे कहीं। दिन दूसरा जा रहे हैं बक्सूनाथ वाटरफॉल की तरफ। रिसाइकलिंग मेक मी सो हैप्पी। दलाई लामा जी का ये मैसेज है यहाँ पे बहुत अच्छा, ताकि हम घूमने आए तो यहाँ पे कोई गंद ना डालें। अपने कोई चिप्स वगैरह का पैकेट है तो डस्टबिन में फेंकें। लोग क्या करते हैं, खा पी के इधर उधर फेंक देते हैं। बियर की बोतल्स, चिप्स के पैकेट, वो हमको डस्टबिन में फेंकने चाहिए। और यहाँ चल रही है दोस्तों की दोबारा फिर से शॉपिंग, ताकि घर वालों के लिए कुछ रह ना जाए और स्पेशली सौरव की बीवी नाराज़ ना हो जाए। तो दोस्तों, पहुंच गए हम बक्सूनाग, और यह है बक्सूनाग की यहाँ की पार्किंग। गाड़ी लगाते हैं पार्किंग में। यहाँ पे लगा दी अपने अरुण जी ने गाड़ी हमारी ये पीछे पार्किंग में, और चलते हैं अब आगे बक्सूनाथ मंदिर और यहाँ पे जो स्विमिंग पूल है और दूर से देखेंगे वाटरफॉल उसकी तरफ। तो यहाँ बक्सूनाग में भी मखलोडगंज की तरह सेम अच्छी मार्केट भी है, खाने पीने के लिए अच्छे रेस्टोरेंट हैं, होटल्स हैं, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होगी यहाँ पे भी।
ये है बक्सूनागर में यहाँ पे स्विमिंग पूल। अभी मौसम ठंडे के कारण पानी एकदम बर्फ़ के जैसा है, लेकिन अगर हम वही गर्मियों में आते हैं तो यहाँ पे पूरा स्विमिंग पूल नहाने वालों से भरा रहता है। लेकिन पानी देखिए कितना साफ़, एकदम ऊपर पहाड़ों से उतरा हुआ पानी। और स्विमिंग पूल के साथ ही यहाँ से रास्ता मुड़ता आगे वाटरफॉल के लिए। वाटरफॉल तक हम जाएंगे तो नहीं, क्योंकि हम वापसी के लिए लेट हो रहे हैं और दूर से ही देखेंगे उसको। और ये दूर से दिखता हुआ बक्सूनाग वाटरफॉल। दोबारा जल्दी आएंगे और वहाँ पे भी जाके एक अच्छी सी वीडियो बना के आप सब दोस्तों के लिए ज़रूर जल्दी लाएंगे। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करिए, शेयर भी करिए। अब समय हो गया यहाँ से वापस जाने का। अरुण जी ने गाड़ी निकाल ली है और चलते हैं वापसी अपने घर जलंधर पंजाब के लिए। मिलेंगे जल्दी किसी नई जगह पे नई वीडियो के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। जय भोलेनाथ।